राम बाबा जी, मैं बिहार से नवादा जिला हिसुआ गांव से आया हूं। जी। मेरे को 20 साल से खांसी बहुत थी। एलोपैथी दवा लेते थे, तंग आ चुकी थी। तब मैंने यहाँ 7 दिन के लिए आया था और 7 दिन में आधी खांसी ठीक हो गई है। हाँ, तुम्हारे तो गले से पता लग रहा है कि इसका गले पर पहले गड़बड़ हो रखी है। आधा मेरे को अभी ठीक है। बस इसको कंटिन्यू करना बेटा ना जी। खाना पीना, परहेज, योग, थेरापी, आसन, प्राणायाम सब। सांस भी फूलती है, कब पता चला नहीं कब मेरे को जैसे अस्थमा का रूप ले लिया। और वो ये एलोवेरा, हल्दी और सेंधा नमक वाला गरारा भी करना जी। वो गरारा भी बहुत काम आएगा। और ये कंठामृत लेते हो ना? कंठामृत अभी दिए थे। हाँ। स्वासारी गोल्ड से मेरे को बहुत अच्छी लगी खांसी। स्वासारी गोल्ड तो एकदम रामबाण है, अचूक है उसका। उससे खांसी एकदम बिल्कुल कंप्लीट। बात आशीर्वाद।